Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 जय हरिनाम संकीर्तन की जय प्रभुपाद की ताई गौर प्रेमानंदे आज हरे कृष्ण आज रही रविवार प्रीति भोजन कार्यक्रम को आप स्वागत आज आम
ଶ୍ରୀମଦ୍ ଭାଗବତର ଚତୁର୍ଥ ସ୍କନ୍ଦ ନବମ ଅଧ୍ୟାୟ ସତେଇଶ ନମ୍ବର ଶ୍ଳୋକ ଆଲୋଚନା କରିବା। ମୁଁ ପଢ଼ିବି, ଆପଣ ତାପରେ ପଢ଼ିବେ। ସୋପି ସଂକର୍ପଜଂ ବିଷ୍ଣୁ ପାଦସେବ ଉପାସିତମ୍ ପାପ୍ୟ ସଂକର୍ପ ନିର୍ବାଣମ୍ ନାତି ପିତୋ ଭ୍ୟାଗମ୍ ପୁରମ୍ ସୋପି ସଂକର୍ପଜଂ ବିଷ୍ଣୁ ପାଦସେବୋପସାଦିତମ୍ ପ୍ରାପ୍ୟ ସଂକର୍ପ ନିର୍ବାଣମ୍ ନାତି ପ୍ରିତୋ ଭ୍ୟାଗାତ୍ ପୁରମ୍ ସୋପି ସଂକର୍ପଜଂ ବିଷ୍ଣୁ ପାଦସେବୋପସାଦିତମ୍ ପ୍ରାପ୍ୟ ସଂକର୍ପ ନିର୍ବାଣମ୍ ନାତି ପ୍ରିତୋ ଭ୍ୟାଗାତ୍ ପୁରମ୍। କିଏ ପଢ଼ିବା କଥା ପଢ଼ନ୍ତୁ। ସୋପି ସଂକର୍ପଜଂ ବିଷ୍ଣୁ ପାଦସେବୋପସାଦିତମ୍ ପ୍ରାପ୍ୟ ସଂକର୍ପ ନିର୍ବାଣମ୍ ନାତି ପ୍ରିତୋ ଭ୍ୟାଗାତ୍ ପୁରମ୍। ସୋପି ସଂକର୍ପଜ ବିଷ୍ଣୁ ପାଦସେବୋପସାଦିତମ୍ ପ୍ରାପ୍ୟ ସଂକର୍ପ ନିର୍ବାଣମ୍ ପାଦସେବୋପସାଦିତମ୍ ପ୍ରାପ୍ୟ ସଂକର୍ପ ନିର୍ବାଣମ୍ ନାତି ପ୍ରିତୋ ଭାଗ୍ୟାତ୍ ପୁରମ୍। ଶବ୍ଦ ଅନୁବାଦ ସହ ସେ ବା ଧୁବ ମହାରାଜ ଅପି ଯଦିଓ ସଂକର୍ପଜମ୍ ଇପ୍ସିତ ଫଳ ବିଷ୍ଣୁ ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁ ପାଦ ସେବା ପାଦ ପଦ୍ମ ସେବା ଦ୍ୱାରା ଉପସାଦିତମ୍ ପ୍ରାପ୍ତ ପ୍ରାପ୍ୟ ପ୍ରାପ୍ତ ହୋଇ ସଂକଳ୍ପ ତାହାଙ୍କର ନିଶ୍ଚିତତାର ନିର୍ବାଣ ସନ୍ତୋଷ ନ ନୁହେଁ ଅତିପ୍ରୀତ ଅତ୍ୟନ୍ତ ପ୍ରୀତ ଅଭ୍ୟଗାତ ସେ ସ୍ଥାନ ସେ ପ୍ରସ୍ଥାନ କଲେ ପୁରମ୍ ତାହାଙ୍କର ଗୃହକୁ। ଅନୁବାଦ ଭାବାତ ଶିଳ୍ପଉପାଦଙ୍କର ଶିଳ୍ପଉପାଦ କି ଧ୍ରୁବ ମହାରାଜ ତାହାଙ୍କର ଦୃଢ଼ତା ଯୋଗୁଁ ଭଗବାନଙ୍କର ପାଦପଦ୍ମ ଆରାଧନା କରି ଇପ୍ସିତ ଫଳ ଲାଭ କଲେ କଲେ ସୁଦ୍ଧା ଅତି ପ୍ରୀତ ହେଲେ ନାହିଁ। ସେ ଅପ୍ରସନ୍ନ ଚିତ୍ତରେ ଗୃହକୁ ପ୍ରତ୍ୟାବର୍ତ୍ତନ କଲେ। ଭାବାର୍ଥ ନାରଦଙ୍କ ଉପଦେଶ ଅନୁଯାୟୀ ଭକ୍ତି ଯୋଗରେ ଭଗବାନଙ୍କର ପାଦପଦ୍ମ ଆରାଧନା କରି ଧ୍ରୁବ ମହାରାଜ ଇପ୍ସିତ ଫଳ ଲାଭ କଲେ। ତାହାଙ୍କର ପିତା ପିତାମହ ପ୍ରପିତାମହଙ୍କର ଆସନ ଠାରୁ ଅଧିକ ଉନ୍ନତ ଆସନ ଲାଭ କରିବାର କାମନା ଧ୍ରୁବ ମହାରାଜଙ୍କର ପୋଷଣ କରିଥିଲେ। ଯଦିଓ ଏହା ଏକ ପିଲାୟାମ ଜିତ୍ ଥିଲା, ତଥାପି ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁ ଏପରି କୃପାରୁ ଯେ ସେ ଧ୍ରୁବଙ୍କର କାମନା ପୂର୍ଣ୍ଣ କଲେ। ତାହାଙ୍କର ପରିବାରରେ କେହି କେବେ ହେଲେ ଅଧିକାର କରିପାରିନଥିଲେ। ଏକ ପଦ ଧ୍ରୁବ ମହାରାଜ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବାକୁ ଇଚ୍ଛା କରିଥିଲେ, ସେଇଥିପାଇଁ ଭଗବାନ ସ୍ୱୟଂ ଧାମ ତାହାକୁ ଅର୍ପଣ କଲେ ଏବଂ ତଦ୍ୱାରା ତାହାଙ୍କର ଦୃଢ଼ତା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବେ ସଫଳ ହେଲା। ତଥାପି ଧ୍ରୁବ ମହାରାଜ ବଡ଼ ଅପ୍ରସନ୍ନ ଚିତ୍ତରେ ଗୃହକୁ ପ୍ରତ୍ୟାବର୍ତ୍ତନ କଲେ, କାରଣ ଶୁଦ୍ଧ ଭକ୍ତି ଯୋଗରେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଯଦିଓ କିଛି ମଗାଯାଏ ନାହିଁ, ତଥାପି ତାହାଙ୍କର
पिलाड़िया स्वभाव जो सी भगवान को किसी मागि पकाले भगवान ताहांकर कामना पूर्ण कले सुधा सी अति प्रसन्न हेले ना बर सी भगवान को किसी मागि हेतु बड़ लज्जित हेले कारण भगवान को किसी मागिबा उचित नुहे। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनं शलाकायं चक्षुर्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपं कदाहमयं ददाति सपदान्तिकं वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुक्तपदकमलं श्रीगुरु वैष्णवांश श्रीरूपं सागजातं सागर रघुनाथ नितान्तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादं सहगण ललिता श्रीविशाखानितांश हे कृष्ण करुणासिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिकाकांत राधाकांत नमस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये नमो मावदन्नाय कृष्ण प्रेम पदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामे गौरतिसे नमः जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे कृष्ण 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 हरे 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 कृष्ण। आज ये रविवार प्रीतिभोजन कार्यक्रम को आपण मान स्वागत एवं आज आम भगवान कथा कि आलोचना करवा विशेषकर आज श्लोक चतुस्कंद नवमाध्याय 37 नंबर श्लोक ध्रुव महाराज कथा आसुची विशेषकर आम जानवा यही भागवतम कथा कहीं आम श्रवण करवा कौन आमर उपकार अच्छी विशेषकर भागवत कथा तीन जन को पवित्र करे के श्रोता जे भागवत कथा शुणती वक्ता जे भागवत कथा कहती एवं प्रश्नकर्ता जे प्रश्न पचारती तेणु आमर हृदय को यही भागवत कथा ही पवित्र करे तेणु यही भागवत कथा शुणा द्वारा आमर कौन हुए भागवत श्लोक अच्छी शुणता स्वकथम कृष्ण पुण्य श्रवण कीर्तनम हृदयस्तंस्त अवद्राणी विदुन्नति श्रुह सताहम जी शुणता स्वकथम कृष्ण पुण्य श्रवण कीर्तनम जदि भगवान कृष्ण कथा आम श्रवण करवा पुण्य श्रवण कीर्तनम हृदयंतस्त अभद्राणी विदुन्नति सुसता हृदय अभद्राणी अभद्रा मान खराब जिनस विदुन्नति धोई जाए एवं से जन साधुरे परिणत हो जाए ताले आम हृदय अभद्र कौन अच्छी आम हृदय अभद्र माने आमको जहाँ कष्ट दौर प्रति मुहूर्त आमको जहाँ कष्ट तेणु अभद्र कौन काम क्रोध लोभ मोह मद माश्चाज यही सब ये षड़ रिपु माने ये छटी शत्रु आम भितर अच्छे बाहर तो बहुत प्रकार शत्रु अच्छा कि छटी शत्रु आम भितर अच्छे जहाँकि आमको प्रति मुहूर्त कष्ट प्रदान करम मन को विचलित करम को आम स्वरूप स्थित अलग कर
प्रकृतरे जने स्वरूप स्थिति रहिले ही जने आनंद रही पारिबो तापर अर्थ था न था पतिपति था न था जदि स्वरूप स्थिति अच्छी ताले से आनंद अच्छी बुझा पड़े तेनाली स्वरूप आमर स्वरूप स्थिति कौन जीवर स्वरूप है कृष्ण नित्य दास तेणु आम भी कृष्ण दासत्व यही मनोभाव अच्छे जे आम भगवान दास भगवान सेवक ताले आम आम स्वरूप स्थिति अच्छी स्वरूप स्थिति रही कौन प्रकृत शाश्वत आनंद व शांति को प्राप्त हुए आज श्लोक कि विपरीत कहुई ए कहुई ध्रुव महाराज ताकर दृढ़ता जो भगवान पादपद्म आराधना कर ईप्सित फल लाभ कले सुधा अति प्रीत हेले ना कि ध्रुव महाराज जी पांच वर्ष बालक थे से विमाता कर कटु वाक्य से जंगल को पल तपस्या कले दूरतु भगवान प्राप्त होगी भगवान मत बरदान देते उच्च लोक बरदान किंतु ध्रुव महाराज महाराज तृप्ति लाभ कले आम शुणुचे भगवान जी प्राप्त हो गला सी सब प्रकार तृप्ति बा आनंद व शांति को लाभ करे किंतु ये ध्रुव महाराज कहीं प्रीति हेले कहती से अप्रसन्न भितरे गृह को प्रत्यावर्तन कने से प्रसन्न थे कह भगवान को जी प्राप्त होगा सी प्रसन्न चित्त हो भगवान होती आनंदमय तेनाली प्राप्त होगा सी संपूर्ण आनंद जो आनंदर क्षय ना से आनंद को प्राप्त हुए ये कहूँ ये ध्रुव महाराज कहीं प्रीति हेले भगवान को प्राप्त हो कारण आम ये देश जड़े सर्वोच्च व्यक्ति प्रधानमंत्री पाक जावा तेणु प्रधानमंत्री को प्रधानमंत्री चाहिए आम सबकि देशर सी राजा मैंने आम जहाँ देखिए गोटे टंका मागवा कि दस टाँग मागवा एवं दस टाँग प्राप्त होने को आनंद प्राप्त होगा दस टाँग खाली सरीज पुणी से दुख को तेणु भगवान हूँ ब्रह्मांडर कर्ता तेनाली जा ये जो भौतिक जिनस मागवा ता भौतिक जिन साधारण कथा भगवान पर प्राप्त हो प्राप्त होगा जानवाजे प्रकृत यहाँ हूँ क्षणस्थायी एरा दिने दिने सरीज पुन मोर आवश्यकता पड़ो ताल आप निश्चय दुखी हे तेणु ये ध्रुव महाराज से जिनस ध्रुव महाराज भगवान को प्राप्त होती कि कौन कामना करते उच्च आसन कामना करते तेनाली कह स्थानाभिलाषित तपस्वी स्थित अहम त्वाम प्राप्तवान देव मुनिंद्र गुह्यम काचम विचिन्न अपि दिव्य रत्नम स्वामी कृतार्थ अस्मि वरम राजाच कह स्थानाभिलाष तपस्वी स्थित अहम मु स्थानर अभ्यास करी कौन अभ्यास करी मान सबुठ मो पितामह पपितामह राज्यर ठारू अधिक बड़ राज्य भगवान को प्राप्त हो तपस्या करते मानने स्थान मान गोटे राज्य प्राप्त होगापी मु भगवान को तपस्या करी त्वाम प्राप्तवान देव मुनिंद्र गुह्यम आपण को प्राप्त होगापी देवता और मुनि मैंने हजार हजार वर्ष तपस्या कर प्राप्त हे ना कि छस मधे प्राप्त हो किंतु कह काचम विचिन्न अपि दिव्य रत्नम मु काच टुकुरा पे आसती ये जो देश राज्य को ध्रुव महाराज कहते गोटे काच काच तुम क्षणस्थायी काच अच्छी पड़गले भांगिज तार कि मूल्य भांगिगला भांगिगला काचर कि मूल्य अच्छी से पर जो राज्य ए राज्य मत काच से सामान ध्रुव महाराज कहते ये राज्य आज अच्छी कल न कि किए नहीं तेणु यही काच टुकड़ा को मगिया को मारी किंतु कौन पाइली अपि दिव्य रत्नम किंतु मु रत्न मान आपण को प्राप्त हो गली कौन स्वामी कृतार्थ अस्मि वरम नजाच हे स्वामी मु कृतार्थ हो मत आर जाचना
मुझे प्राप्त हो तेणु मत आर जाचना भाई जे जदि किए भगवान को प्राप्त हुए जे सबकि भावे भाई जी किम अलभ्य प्रसन्ने सिनिकेतनम तथापि तत्पर राजन नवाच्छति अकिंचन जदि भगवान श्रीनिकेतन श्रीनिक मान लक्ष्मीकर पति श्रीनिकेतन को जी प्रसन्न कला जी प्राप्त हो गला तार किम अलभ्य कौन प्राप्त सी नहब जे लक्ष्मीपति विष्णु को जी संतुष्ट कर दर्शन कर प्राप्त हो पाला ताले संसार रे किसी दुर्लभ ना ताप पाखे सी सबकि प्राप्त हो पार भगवान को भगवान ताक सबकि किंतु जो मैंने शुद्ध भक्त तथापि तत्पर राजन न बांछती किंचन तथापि जो मैंने शुद्ध भक्त से किसी भगवान को मागते तेणु शुद्ध भक्त मान कामना किसी न था से कामना रही तो किसी कामना ना कि जो मैंने शुद्ध होना अनेक कामना भगवान मंदिर को आसती कौन मागती धनम दे जनम दे तेणु से खाली भगवान को मागती मोर पु चाकरी करूँ मोर अर्थ आसू मोर गोटे गाड़ी हो जाऊ घर हो जाऊ या ही भगवान से मागती तेणु भगवान चैत्रचंद्र मुद कहते कृष्ण कहे आमे भजे मागे विषय सुख अमृत छाड़ी विष मागे यही बड़ मूर्ख तेणु जी ये सब मागे भगवान को भगवान ता कहते ये हूँ बड़ मूर्ख कहीं मैंने कृष्ण कहे मत सब भजन कै कृष्ण होती आदि पुरुष सर्वश्रेष्ठ जैसे भगवान माने जिते देवता अच्छा आदि देवता हूँ भगवान मन कही ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादि आदि गोविंद सर्वकारण कारणम कही ईश्वर परम कृष्ण कृष्ण होती जिते सब ईश्वर अच्छा ईश्वर अर्थ नियंत्रणकारी सब देवता मान सब नियंत्रण अच्छा सब विभाग इंद्र जल विभाग नियंत्रण कर सूर्य आलोक विभाग नियंत्रण कर सब गोटे गोटे ईश्वर ईश्वर मान नियंत्रणकारी किंतु परमेश्वर परम ईश्वर किए भगवान कृष्ण ईश्वर होती परमेश्वर होती भगवान कृष्ण एवं जिते सब ईश्वर अच्छा अधीन एवं सी अनादि आदि गोविंद कई आदि ना आम मान सब आदि अच्छा आम पिता आदि पिता किर कई आदि ना कई कई पुराणा व्यक्ति ना सबुठ पुराणा व्यक्ति सब सृष्टि सी कार सृष्टि नुह सी जब कार सृष्टि सी कहीं से भगवान था तेणु भगवान सीए आदिपुरुष आपत कहे सी आदि से आदिपुरुष सी तो जशोदा माँ ठू जन्म होती प्रकृत में जशोदा माँ से जन्म होना जशोदा माँ आविर्भाव होती सी जशोदा माँ को भक्त तेणु भक्त को मातृ हिसाब से धारण कर सी जगत को आसुँ प्रकृत में शाश्वत धाम गोलक मुझा से शाश्वत अच्छा अनादि आदि गोविंदम सर्वकारणम कारणम सी समस्त प्रकार कारण कारण आम जिते प्रकार संसार जहाँ घटू तार मान मूल कारण हूँ भगवान भगवान ही इच्छा रे ए जगत चलुच्छे और इच्छा रे ए जगत ध्वंस हो जाए तेणु भगवान कहते कृष्ण कहे आमे भजे मागे विषय सुख अमृत छाड़ी विष मागे से ही बड़ मूर्ख भगवान कहते मत भजन करुच्ची किंतु कौन मगुच विषय सुख मगुच तेणु विषय सुखटा हूँ आपन को जिते विषय बढ़ जिते अर्थ बढ़ सेते विचलित हो टेंशन हो केवे शांति पाई आप अंबानी जिते बड़ बड़ लोग व्यक्ति अच्छा से सदा विचलित केवे शोपारती शांति से निशा बटिया खाई शुंती तेणु ये विषय जिते बढ़ जिते आप बिल्डिंग बढ़े दस बारटा बिल्डिंग बढ़े तार टेंशन तुम उपरे ये बिल्डिंग आज भांगी गलानी से बिल्डिंग मानने भड़ा बटिया पैसा देने आप सब प्रकार टेनसन जिते आमर ये विष बढ़
सेते आमे विचलित होवा केवल स्थिर हो पारे आहार स्थिर ना से आनंद को प्राप्त हो पार तेणु कहती अमृत छाड़ी विष मागे से बड़ मूर्ख जो मैंने यू विष मागंती सी हूँ बड़ मूर्ख कहीं भगवान पाद पद्म अमृत ताकू देवी किए प्राप्त हुए ताले से अभय अशोक हो जाए अभय माने तार जगत में क्या भय रहे ना एवं अशोक मान तार किसी शोक रोहे ना भगवान पद्म हूँ अभय अशोक तेणु भगवान पद्म जिते निकटतर है तार से भय आ शोक दूरे जाते पचुक गला विष आड़ गला तार से भय आसव आते शोक व टेनसन आसव्रत हो तेणु जहाँ पाखे अर्थ अच्छी ता सब बड़ भय ताक जगियापाई पचास सैन्य सामता पचे जाए सी के एकुटा बाहरी पारे किए मारिदेव तेणु जिते आप भौतिक जिनस थे भय भय आोक थाए कि भगवान पाद पद को जी आसव तार भय शोक छाड़ जाए भगवान कहते आमी विज्ञ यही मुख्य विषय के न दिवा स्वचरणामृत दि विषय बोलया कि जी मोर भजन करुच्ची मो पा आसान मैंने सब आसान कहते सी जदि ही मत विषय मागे किंतु भगवान ताकु विषय दिखे ताकु अमृत दए कहीं भगवान होती समस्त पिता माता प्रकृत भगवत गीतार जे मु समस्त बीजपद पिता मु समस्त हूँ प्रकृत पिता ये जो देखुछ जो पिता माता देखुछ तो सी पिता माता आज अच्छा षाठी वर्ष पड़े पुणी आप मृत्यु हाँ पुणी आहरी पिता माता नहीं आसो यहपरी ये संसार में जिते थर जन्म होते पिता माता प्रकृत पिता माता हूँ भगवान तेणु माता साधारण भाव माता गोटे पुत्र सब मंगल चाहे क्या तार मंगल हम जदि चॉकलेट खाया पुत्र माने जिदी धरे कि चॉकलेटा डॉक्टर मना कर तार क्षति किंतु माता केवल से कांदी जहाँ ही गले से चॉकलेट देवेनि देवे तेणु पुत्र जहाँ ता हितकार सी ही माता प्रदान करे केवे अहितकार दिखते किंतु जो माने पड़ोसी बा मौसी पिछे एवं से पिलाटा कांदुची दे गोटे चॉकलेट दे से पिला शांति जाओ सी बुझे नहीं यार कौन अपकार हो कि उपकार हो किंतु माता जानी पिलार कौन दरकार देवता माने सब या देवता मान आराधना कले मत या दि सी देवता माने आशीर्वाद कर देदी शिव शिवजी पा गले शिव को बर मागे शिवजी देदी कि सी विचार करती ए जीवर कौन क्षति हम ये ने यार कौन क्षति हम सी विचार करती किंतु माँ पिलार कौन आवश्यकता पिला को सी जोगाए सेपरी भगवान होती आम पिता माता सी आम कौन आम कौन थे खुशी हो पार भगवान जानते आम कह अर्थ देदे अधिका आम खुशी हो पार तेणु भगवान कहते आम विज्ञ मान आम जाचु तार कौन कौ थे सी खुशी हम कि सी हूँ मूर्ख विषय के न दिवा स्वचरणामृत दि विषय भूल किंतु मुझे केवल से विषय दिए मोर चरणामृत दिए जहाद्वारा से सबुदिन आनंद को लाभ करे तेणु एठारे आज श्लोक ध्रुव महाराज कथा कहती विशेष कर ध्रुव महाराज होती उत्तानपाद पुत्र एवं उत्तानपाद होती स्वयं मनु पुत्र स्वयं मनु होती ब्रह्मा पुत्र तेणु यही उत्तानपाद दुईटी राणी थे अच्छी सुरुचि सुनीति सुरुचि सुनीति तेणु यही दुई राणी भितर उत्तानपाद प्रिय राणी थे सुरुचि विशेष करके ये जगत रे दुई प्रकार स्त्री लोक देखा सुरुचि माने से रुचि माने सबू भल खाइबा भल पिंधा भल लगे ये पसंद तरह
सुनीति माने सी नीतिवान थाए माने शास्त्र वाक्य मानवा सब नीति नियम करवा व्रत विधि करवा तेणु सेना सुनीति विशेषकर उत्तानपाद जो दुई आनी थे सुनीति थे बहुत भगवान भक्त थे से सब विधि विधान को मानुले व्रत विधि करुले सुरुचि अधिक सुंदर थी किंतु माने रुचि चेतना बहुत खराब थिला तेणु से राजा को रूप द्वारा कब्जा कर रखी था। एकदा दिने उत्तानपाद सिंहासन बसिंट सुरुचि पुत्र उत्तम तांकर कोल बसी से समय सुनीति पुत्र ध्रुव जी कि पांच वर्ष बालक था सी देखिए छोटिया पिलाटी गोटे सान भाई बापा कोल बही तेणु ये बसिया को चेष्टा कर तेणु सी आसला उत्तानपाद कोल बसापी कि पाखे सुरुचि थिला सुरुचि को लक्ष्य करी उत्तानपाद सी ध्रुव महाराज को आपरक उठो ना तापर देखिले जेते सुरुचि ध्रुव राजा कोल बसापी चेष्टा करुच्छी सुरुचि क्रोध आसीगला विशेष कर संसार रे जो सौतुणी शब्द से गोटे विरोधात्मक केवल गोटे सौतुणी आ सौतुणी को भल पाए पुत्र को शत्रु हिसाब से देखे देखले सुरुचि जे उत्तानपाद उठौना कहीं सुरुचि भयरे कल सुरुचि मोपर विरक्त हो कि तेणु विशेषकर स्त्री मान स्वभाव होची जे स्वामी सपोर्टर अच्छी भल पाँच तार स्त्री मान गर्व दंभ बढ़ी जाए सी क्या मानते शाशु शशुर का स्वामी तो मुआड़े आ किए कौन कर तेणु सुरुचि गर्व बढ़ी जाइए जे मु राजा प्रिय राणी मुझे कह राजा सिया मान तेणु से ध्रुव महाराज को कौन धमकई जे तुम्हें यही राजा कोल राजा आसन बसाप योग्य नुह कारण तू हूँ गोटे हीन नारी ठू जन्म हो तू जत ये विष्णु को आराधना करी मो गर्भरे आसबू एवं मो ठार जन्म हबु तापर तू यही राजा कोल राज आसन बसाप योग्य हबु तु जेपर्त तु मो गर्भरे आसनु से पर्यत तू ए राज्य सिंहासन राजा कोल बसाप योग्य नुहे यहपर बहुत गाड़ी गुलज कर ध्रुव महाराज को ध्रुव महाराज पांच वर्षर पिला किंतु विशेषकर ध्रुव महाराज थे क्षत्रिय क्षत्रिय को हाणीदे से सहीज किंतु कहार वचन वाक्यवान सही पार वाक्यवान परे भारी कठिन मारिदेवे ना मरीजे कि सही पारे तेणु ध्रुव महाराज थे क्षत्रिय वंशर तेणु तर क्षत्रिय रक्त प्रवाहित होता तेणु क्षत्रिय मैंने पांच वर्ष बालक किंतु सीए बीमाता जो ये सही पारे तापर सी कौन कले देखिले पिता को अनिले पिता मध्य चुप पिता किसी कहूना तेणु तर कोह जाग्रत होगा कोह जाग्रत से कांदी कांदिका माता सुनीति पाखक गले कि सुनीति खबर पाई जे तांकर बीमाता ध्रुव महाराज को बहुत गाड़ी गुलज कर जहाँफल से कंदन कर तेणु विशेष करके सुरुचि सुनीति थे बहुत माने साधु स्वभाव तारे धर्मपरायण थे सी क्या शत्रु बोली मन करु कि सुरुचि सुनीति को शत्रु बोली मन करुले ईर्षा करुले कि सुनीति सुरुचि प्रति कौन ईर्षा ना जदिओ राजा भल पाते दासी ठारीन देखुले तथापि तर ईर्षा भाव के जन्मी सुरुचि प्रति ध्रुव महाराज कांदी कांदिका जा ध्रुव महाराज कोह देखिकी माता अटोमेटिक कोह आसी जाए
जो पिलाटी कांदुची ताले माता निश्चित जदि तार किछि करि पारुनी ताले कोन करिवो माता ही कांदिवो तेणु सौतुणी जो कटाक्ष वाक्य दासी कटु सुनिकी तांकर हृदय रे क्षद सृष्टि हेछि से मध्य माने शोकातुर होइछन्ती किंतु ध्रुव महाराज तो कांदुछन्ती तेणु ताक बुझेबाक पड़ो माता हिसाब से तेणु से ध्रुव महाराज को से बुझेछन्ती कौन बुझेछन्ती हे पुत्र प्रकृत रे तोर विमाता जहाँ सब कही अक्षर कर सत्य कौन सत्य जे प्रकृत रे तू गोटे अभागिनी नारी रु जन्म होइछु अभागिनी ज्ञानी ना माने मु तो पितांकर स्त्री हो पारे किंतु पिता मते स्त्री बोली केवे गणना करना बा गोटे दासी बोली मध्य गणना करना तेणु तोर ई दुख को निवारण किए कर पारिबो जे स्वयं विष्णु बा भगवान भगवान ही तोर ई दुख को निवारण करिबो नले आउ केही ए जगत रे निवारण करिबे काई ए जे राजा तांकू के प्रतिरोध करिबो तांकू के कहिबो राजा को तो के कहि परिबे ना तण तोर तोर विमाता जो कहिसिन जे तू विष्णु को आराधन कर एवं ताको गर्भरु जन्म हेले तू आई राजसिंहासन बसिबु से सत्य कथा कहिसिन जे तू विष्णु को देबे आराधना करिबु तार निश्चित रूपे तू पितांकर आसन तू प्राप्त हो पारिबु तेणु तू जब ये चाहूँ तो पितांकर आसन बसापी ताले तू से भगवान विष्णु को आराधना कर देखु विशेष करी सुनीति जो नारी से भगवान विष्णुकर भक्त थिले एवं धार्मिक थिले से पुत्र को किए पुत्र देवी आसुचे मंदिर को आसुचे ब्रह्मचारी हो माता पिता मैंने कौन करछन्ती पुत्र को लेकिन घरे पूरी कबाड़ दे दूसरी तू आ मंदिर दी गले सिना तू ब्रह्मचारी हो कि भक्त हो तेणु से मैंने भावुं कौन आम पुत्र को पोषिचु एत दिन पैसा पत्र देते पाठ पढ़ा पढ़ेचु सीजे भी पल आश्रम को तेल आम को किए पोषव किंतु से भाईपाल जदि जड़े पुत्र वैष्णव होगला ताले जननी कृतार्थ मान जे जन्म करे कृतार्थ हो जाए वसुंधरा धन्य ए वसुंधरा धन्य हो जाए स्वर्गे नृत्यंति पितर जो पितृपुरुष मैने मानने घरे जड़े वैष्णव आ जाणी से मन नर्क लोक भोग करता है नर्क स्वर्ग उपलब्ध नृत्य करती जे आम गोटे वैष्णव पुत्र आम वंशर अच्छी आम उधार पाइबु जस्मिन कूड़े वैष्णव नाम देव जार कूड़े वैष्णव नाम पुत्र आसीगला तार सब ये जिनस हुए तेणु वैष्णव पुत्र हवाटा साधारण कथ नुह पूर्वजन्म स्वीकृति अनुसार जड़े भगवान भक्त हो पारे तेणु एक सुनीति जानी तेणु से ध्रुव महाराज को पठाऊँचे भगवान को आराधना कर किंतु आजिकल पिता पुत्र किए आस मंदिर को कि जप करुची से पाठशाठ पढ़िया कथा तू कप करुचु कौन बुढ़ाई गलुन ना कौन से आम बुढ़ा बयस ही प्रकृत में भगवत आराधना बा भगवान करिया कर प्रकृत में बुढ़ा बयस किसी हुए ना बुढ़ा बयस तो आखिक देखा जा नो कान को शुभा जा चली पार न बसिले अंटा बिंधुव के कौन कर जप कर कि भगवान किसी सेवा कर भगवान सन्तुष्ट कर किसी कर सी निज तो मानने सेवा करजर सेवा कर भगवान सेवा कौन कर तेणु बुढ़ा बयस आम बुढ़ा बयस आम मन से विचलित कहे शिशु मैने आसक्त था खेलपति खेल को बहुत छुआ मैंने भल पाते तरुण सत्ता तरुणी तरुण बयस हो गले आसक्त हो जाए तरुणी प्रति वृद्धा सत्ता चिंताग्रस्त वृद्धा हो गले तार बहुत प्रकार चिंता आसी जाए चिंता आसी जाए मैंने तार भोग प्रवृत्ति थाए से भोग कर अधिक खाया चाहे विभिन्न प्रकार भोग कर चाहे कि शरीर आग कम कैना तेणु से चिंताग्रस्त हो पारे सी अन्न को देखने ईर्षा कै मैं क्रोधित हुए कितु किसी करें तेणु रागे मन मन चिंताग्रस्त हुए मैंने बहुत चिंता आसी जाए शरीर चिंता तार चिंता।
ଏତେ ଚିନ୍ତା ଭିତରେ କରିପାରିବେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଚିନ୍ତା କରିପାରିବେନି। ତେଣୁ ବୃଦ୍ଧାବସ୍ଥା ଭକ୍ତି କରିବା, ତେଣୁ ଯେତେ ଆମର କିଏ ଜାଣିଛି କି କେତେ ଦିନ ବଞ୍ଚରି କେତେବେଳେ ଆସେ ମାନେ ଜଣେଇକି ଆସେନି, ସେଇଟା ହଉ ବୃଦ୍ଧ ହଉ ତାର ମୃତ୍ୟୁ ହେଇଯାଇପାରେ। ଯେଉଁ ସମୟରେ ଚାହିଁଲେ ଲକ୍ଷ୍ୟ ହେଉଛି ଭଗବତ ପ୍ରାପ୍ତି, ଲାଗିଯିବା ଉଚିତ। ନାରାୟଣ ସ୍ମୃତି ଏ ପ୍ରକୃତରେ ଜନ୍ମର ପରମ ଲାଭ ଯେତେବେଳେ ଅନ୍ତେ ନାରାୟଣ ସ୍ମୃତି ହୁଏ, ସମୟରେ ମୃତ୍ୟୁ ସମୟରେ ନାରାୟଣଙ୍କୁ ଆମେ ସ୍ମରଣ କରିପାରିବା, ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କ ସହଜ କଥା ଅନ୍ତ କିନ୍ତୁ ପ୍ରକୃତରେ ଅନ୍ତ ସମୟରେ କିଛି ହେଇପାରେ ନା। ଅନ୍ତ ସମୟରେ କ'ଣ ହବ, ଆମେ ଯେଉଁ ପ୍ରତି ଆସକ୍ତ ଥିବା ଜୀବନ ସାରା ଯାହା କରୁଥିବା ସେଇଆ ହିଁ ସ୍ମରଣ ଆସିବ, କେବେ ହେଲେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ସ୍ମରଣ ଆସିବନି। ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଯଦି ଭଗବାନଙ୍କର ନାମ ସେବା ସବୁ ଅଭ୍ୟାସ କରିଥିବା ବୃଦ୍ଧାବସ୍ଥାରେ ଏହି ସ୍ମରଣ ଆସିବ। ଏବଂ ଏ ଭଗବାନ କହନ୍ତି ଅନ୍ତକାଳେ ଚମାମ ଏବଂ ଶରଣ ମୁକ୍ତା କଳେ ବରଂ ଜ ପଳାସି ସହମତ ଭାବ ନାସ୍ତି ଅତି ସଞ୍ଚୟ। ଭଗବାନ କହୁଛନ୍ତି ଅନ୍ତ ସମୟରେ ଯଦି ମୋର କିଏ ସ୍ମରଣ କରିବ ତାହେଲେ ସିଏ ମୋର ଭାବକୁ ବା ମୋର ଧାମକୁ ଆସିପାରିବ, ଏଥିରେ କିଛି ସନ୍ଦେହ ନାହିଁ। ନାସ୍ତ୍ରୀ ଅଛି ସଞ୍ଚୟ, ଏତେ ମାନେ ସନ୍ଦେହ କରିବା ଉଚିତ ନୁହେଁ। ତେଣୁ ଧ୍ରୁବମାଙ୍କର ମାତା ଏସବୁ ଜାଣିଥିଲେ, କାହିଁକି ସେ ଭଗବାନଙ୍କର ଭକ୍ତ ଥିଲେ। ତେଣୁ ସେ ଧ୍ରୁବମାଧବ କହୁଛନ୍ତି ତୋର ଏଇ ଦୁଃଖର ଅବସାନ କିଏ କରିବ, କେବଳ ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁ। ଯଦି ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କର ଆମେ ତୁ ଶରଣାପନ୍ନ ହେବୁ ତାହେଲେ ମାନେ ତୋ ପିତାଙ୍କର ଆଉ ତୋର ବିମାତାର ଗର୍ଭ ଦରକାର ପଡ଼ିବ, ଆଶୀର୍ବାଦ କରିଦେଲେ ତପସ୍ୟା କରିବା ପାଇଁ କେଉଁଠି ଜଙ୍ଗଲ ଛୋଟ ପାଞ୍ଚ ବର୍ଷର ଯେ ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କୁ ପ୍ରାପ୍ତ ତାଙ୍କ ମାତା କହିଛନ୍ତି ଜଙ୍ଗଲ ନେବି, ତେଣୁ ତପସ୍ୟା କରିବାକୁ ଯାଇଛନ୍ତି। ମାତାଙ୍କର ଭୟ ନାହିଁ, ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କୁ ତାଙ୍କର ଏତେ ଭରସା, ସେ କେବେ ଭୟ କରୁନାହାନ୍ତି ମୋର ଛୋଟ ପିଲାଟା ଭଗବାନ ଅଛନ୍ତି ଖାଇଯିବେ, ସେ କଥା ସେ ଭଗବାନ ରାକ୍ଷେ ହରି ତ କିଏ ସେ ହରି ତାକୁ କିଏ ମାରିବ। ଧ୍ରୁବ ମାଧବକୁ ପ୍ରେରଣା କରୁଛନ୍ତି ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କୁ ପ୍ରାପ୍ତ ହ ଜଙ୍ଗଲକୁ ମାନେ ବଣକୁ ଯାଇ କରିବା ପାଇଁ କହିଛି ଭଗବାନଙ୍କ ପାଇଁ ଉତ୍ସର୍ଗୀକୃତ ଥରେ ହେଇଗଲା। କୃଷ୍ଣ କୃପାତେ ଗୁରୁ ମିଳେ, ତାକୁ ଅଟୋମେଟିକ ଗୁରୁ ପଠେଇବେ, ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ ପଠେଇବେ ଯେ ଏ ପିଲାକୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କର ସେ କିପରି ମୋ ପାଖରେ। ନାରଦ ମୁନି ଆସି ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ପରୀକ୍ଷା ତାଙ୍କ ଚାହିଁଲେ କରିଛନ୍ତି କ'ଣ ଛୋଟ ପିଲାଙ୍କର କିଛି ମାଂସ ବା କି ରାଗିଲା କିଏ ଏତେ କିଛି ନଥାଏ, ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଯେଉଁ କାମଟା କହି ରାଗିଥିବ ସେ ପୁଣି ସେ କାମଟା କରୁଥିବ, ତାର କିଏ ସମ୍ମାନ ଦେଉ କିଏ ତାକୁ ରାଗ ତାର ସେ ଭୁଲିଯାଏ କିଛି କ'ଣ ପରେ। ତେଣୁ ନାରଦ ମୁନି ଧ୍ରୁବମା ଯେଉଁ କହୁଛନ୍ତି ତୁମେ ହେଉଛ ଛୋଟ ପିଲା, ତୁମକୁ କିଏ ଗାଳି ଦେଲା କିଏ ସମ୍ମାନ କଲା ତୁମର ଏଥିରେ କ'ଣ ଅଛି, ଯଦି ମାତା ବିମାତା ଗାଳି ଦେଇଦେଲା ଗାଳିଦେଲା ଅସୁବିଧା କ'ଣ ହେଲା। ତେଣୁ ତୁମର ଏଇନା ବୟସ ହେଇନି, ତୁମେ ହେଲେ ଛୋଟ ପିଲା, ତେଣୁ ଛୋଟ ପିଲା ହେଉଛି ବୟସ ହେଉଛି ପାଠ ପଢ଼ିବା ବୟସ ବା ଖେଳିବା ବୟସ, ତୁମେ ଏ ବୟସରେ ଆସିଛ ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କୁ ତପସ୍ୟା କରିବା ପାଇଁ। ତପସ୍ୟା କ'ଣ ସାଧାରଣ କଥା ହେଇଛି, ମହାନ ଯୋଗୀ ଋଷିମାନେ ହଜାର ବର୍ଷ ବହୁତ କଷ୍ଟ କରି ତପସ୍ୟା କରିକି
से भगवान विष्णु को प्राप्त होना आ तुम छोट पिला खेलिया बयस आस भगवान विष्णु को तपस्या कर प्राप्त होगापी एटा कौन के संभव यहाँ संभव नुहे तुम्हें घर फेरी जाओ आउ देखु जंगल के बाघ भालू अच्छा तुम्हें एका तपस्या कर तुम भय लगे नहीं बाघ भालू आसिले तेणु नारद मुनि दृढ़ता को परीक्षा कर भगवान प्राप्त हो जे जो मुझे जंगल को दूर भगवान तो मु विष्णु को प्राप्त है से पर्यत मु घर ध्रुव महाराज एवं कहले जदि कृपा एमती पाइबू ताहले मु कृतार्थ हे आपण मते कोहतुन के मु आसीच माने प्राप्त होबी जीवी कि ए भक्ति मागरे दरकार जदि कह दूरता ना ताले मागरे आगु को जाई परियो विशेष करके आम जो परा प्रकृति माता जी अच्छा दृढ़ता को लक्ष्य कली सीए घरे समस्ते अपोज करते दीक्षा नापी किपरिक भणजा मैं दीक्षा समय कहते तुम दीक्षा नियोनी कितुता एत दृढ़ता दे कह हाँ मुँह दीक्षा ने नियम पालन करी तुम्हें सब पालन कर मुझे ही पालन करी तेणु खुशी लगेगा प्रकृत दृढ़ता जो गुरु महाजे दीक्षा दे तेणु दृढ़ता थे आगू जापर जे दृढ़ता नी कौन कहीदे आम पछुंचा देदे तेणु दृढ़ता दरकार तेणु गुरु देखती मानते के दृढ़ अच्छी तेणु से गुरु डाक परीक्षा करती जदि दृढ़ अच्छी तेल सी निश्चय भक्ति मार्ग में अग्रगति करके अटकई पारे तेणु ध्रुव महाराज को नारद मुनि परीक्षा करते के दृढ़ अच्छी कहले तार दृढ़ता अच्छी सी भगवान को प्राप्त हो पार नारद मुनि मंत्र दे को मंत्र ओम मत वासुदेवा तेणु विशेष कर मंत्र थाए मंत्रा बहुत आम पढ़ीदेवी कि कौन होमर प्राप्त हो पारे मंत्र देते गुरु मध्यम आम प्राप्त हो सी मंत्रा कम दे कृष्ण महामंत्र अच्छी समस्त हरे कृष्ण महामंत्र कर गाँ गंडा सबुआ कर भगवान को भक्ति प्राप्त हो पार आप प्रत्येक गाँव रखिए सब स्त्री लोक मैंने बसिकी से हरे कृष्ण महामंत्र करुए आ सब अष्टपहरी आठ पहरी जाक गंजे टाणी हरे कृष्ण महामंत्र करुए से प्राप्त हो पारे कारणटा हूँ से मैंने यही नाम अपराध करती यही नाम जप कर कर्ण मंत्र नाम को दे गुरु आम को से मंत्र आम को कम दब कम दबन तेना गुरु यही मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवा आमर कलि युगरे दुमा सत्य जो कथा से नमो भगवते वासुदेव एवे वर्तमान कृष्ण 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 हरे राम हरे हरे नाम हरे वरम कलो नास्तेव नास्तेव गति अन्यथा तेणु कलि युगरे नाम हरिनाम आमको ये कलि युग विस्तार कर अन्य कौन सी बाट ना तेणु बहुत लोग बहुत प्रकार मंत्र सब कहते विशेषकर बहुत सी आप कहे आपणकर प्रिय भगवान किए ना ओम नम शिवा जप सी कह तुम किए ना ओम नम तार सब मंत्र विभिन्न प्रकार देवदेवी जहाँ जोड़ा इच्छा सी जप कर कि शास्त्र लिखाई शास्त्र लिखाई
नाम नाम करी कर्म सनासनम इति इति परतरम नाम सर्ववेदे सुदुष्यते। कर वेद शास्त्र रे गोटे मंत्र समान हुए सी हूँ षोल विशिष्ट यही हरिनाम संकीर्तन। ये हरिनाम संकीर्तन आम करवा भगवान को प्राप्त होते कलिजुग प्राप्त ध्रुवराज को मंत्र नारद मुनि एवं पठाई कौटी वृंदावन वृंदावन कौट मधुवन को मधुवन नजर स्नान कर पवित्र हो भगवान यही मंत्र उच्चारण करने ध्रुवराज तर कथा को पालन कर मधुवन जा मधुवन नदी स्नान कर भगवान नाम उच्चारण कर प्रथम फलमूल खाई तपस्या कर खाली झपसा करेंगे फलमूल खाइए तपस्या करेंगे तार द्वितीय मास रे सुखिला पत्र खाई तपस्या कर मैंने फलमूल छाड़दे पत्र खाई तपस्या कले तृतीय मास रे मैं पत्र छाड़दे खाली पानी पी की तपस्या कले चतुर्थ मास खाली वायु ग्रहण करके तपस्या कले तारे प्रा पंचम मास रे वायु मध्य त्याग करदे वायु आम ने गोटे गोड़े ठिया कि तपस्या कले षष्ठ मास रे पूरा जगत रुद्ध हो गला कहीं भगवान विष्णु तांको हृदय बास कले जिते पवित्र हो गले भगवान तांको हृदय बास कले कहीं अच्छे तप दिव्यम पुत्राका कहीं तपस्या करने जे तपस्या कर पाइला से ही दिव्यता प्राप्त हुए माने तार अंतर शुद्धि हुए कलिजुग तपस्या कौन कलिजुग आम जंगल जाइ तपस्या कर कलिजुग तपस्या कौन यही चारिटा नियम पालन करवा तपस्या कौन यह बड़ तपस्या कह मांसाहार निषेध निशाद्रव्य निषेध ये गोटे गोटे तपस्या आजिकल क्या कौन मंस छाड़ अच्छी कौन मुझे छाड़ी कि मस छाड़ पारे सब छाड़देवि कि चाटा छाड़ पारे पानर चा छाड़ पारे जेत चेषा कर छाड़ी हूँ ये गोटे गोटे छाड़ा बहुत तपस्या छाड़ पार सी भगवान कृष्ण पाक जीव जे पड़े चाह छाड़ी पार नहीं तेल से नरक जीव गोटे चाह निशापी से नरक तेणु तपस्या हूँ आमर कौन कलिजुग निशाद्रव्य सेवन करवानी अवैध स्त्री संग जुआ खेल ये चार्टा जब पालन करवा कलिजुग तपस्या कलिजुग जंगल पारानी आम आम कर्म करी घर रहीकि चार्टा नियम पालन कले तपस्या तपस्या जप करवा गुरु का आशीर्वाद शरण रही कलिजुग रू आम भगवान धाम जापर मैंने सबुठ सहज उपाय आम उधार पाई तेणु ध्रुव महाराज मंत्र उच्चारण कर तपस्या कले पंचम दिन पंचम मास रे पूरा वायु रुद्ध करदे वायु तेणु सी निश्वास प्रश्न ने सारा विश्व कई निश्वास प्रश्न सब लोकपाल मैंने देवता मैंने अनुश्वास ही गले तेणु से भगवान प्रार्थना कले मैंने वर्तमान तो सृष्टि ध्वंसर कौन सूचना ना ये सब मानते एमते अघटन घटू भगवान विष्णु धाम को जाओ ये जी तपस्या यह हूँ तो वरदान जाऊँ भगवान आविर्भाव भगवान रूप जपरी वर्णना करते
भगवान से छुआटा जानी किए भगवान किपर रूप बहुत लोक भाई निराकार कि नारद मुनि को ध्रुवमा जगह वर्णन करते जे चतुर्भुज थ शंख शंकर गदापद कौन पीत वसन पिंथे पौष्टिव मणि थोश चिन्ह थी सी ही प्रकृत भगवान तेनालीरें सी दर्शन कले किए भगवान को सी हृदय मत चिंता से भगवान को दर्शन करते सी बाहर से भगवान विष्णु को दर्शन कले से रूप कथा से वर्णना कर भगवान रूप नित्यधान यूपटा को कृष्ण केमता हाँ तिबंगी तारी कृष्ण आम कहीपर कृष्ण बोली कृष्ण मजा कर दर्शन करी कृतार्थ हो गले तपस्या कर प्राप्त हो भाव भगवान पाद तले चाहिए भगवान पाठ तो पढ़ना भाषा शिखिना जानिए तो पढ़िया दरकार ना तांकर शंख पारे ध्रुव प्रार्थना कर मुंडे छुईदे प्रतीक मान अट ज्ञान ध्रुव महाराज हो गला से स्तुति करेंगे कह मत स्मृति ज्ञान अपंस भगवान कहते गीतार भगवान कहते मोटू ज्ञान स्मृति शक्ति विष्णु शक्ति सब आज भगवान जब चाहिए आप सब वर्ष जाक पाठ पढ़ी आ भगवान जब तुम किसी पाठ पढ़ न भगवान चाहिए सब मन पक सब सब लिख तेणु आम देखी भगवान सेवार लग रही से टोटाल पाठ पढ़ी ना कि परीक्षा फास्ट क्लास खाऊ तेणु जो मानक भगवान हो प्रकृत बुद्धिदाता बुद्धि भगवान आमे माने पाठ बार घंटा पंद्रह घंटा पढ़ी आम कह आम एति नंबर रखा कि बार घंटा पंद्रह घंटा के पढ़ुंत ता भितर जड़े कहीं फास्ट क्लास पाँच कि बेस्ट पाँच आउ कहीं पा ना समस्त एत घंटा परिश्रम कर स्मृति शक्ति विष्णु शक्ति कह मत स्मृति स्मृति शक्ति मन रखार शक्ति आज भूली जबार सी अटोमेटिक तार धूमा कृपा कर सी अटोमेटिक भगवान प्रार्थना कर ତେଣୁ ଆଜିର ଧ୍ରୁବ ମହାରାଜ ଭଗବାନ ମାନେ ଭଗବାନ ପ୍ରାପ୍ତ ହୋଇ ମଧ୍ୟ ଅଛନ୍ତି ମାନେ ପ୍ରସନ୍ନତା ନାହାନ୍ତି କାରଣଟା ହେଉଛି ମାନେ ସେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଏତେ ମାନେ ଦେବ ମୁନି ମାନେ ହଜାର ହଜାର ଭିତରେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ପ୍ରାପ୍ତ ହୋଇଛନ୍ତି ମାନେ ଏତେ ଦୁର୍ଲଭ ପଦାର୍ଥକୁ ଅତି ସହଜରେ तथापि भगवान को धाम जीवार जो अभ्यास भगवान कहले हे ध्रुव तुमर तपस्या संतुष्ट तुम्हें कौन बर मगुच माग ध्रुव महाराज कहते कौन कहते कहते स्वामी कृतार्थ अस्मि बरम न जाच हे स्वामी मु कृतार्थ हेली आप दर्शन करी मु कृतार्थ हो गली मत जाचनी जी बर माग ତାଙ୍କ ପିତାମାଙ୍କ ରାଜ୍ୟରୁ ବଡ଼ ରାଜ୍ୟ ମାଗିବାକୁ କିନ୍ତୁ ସେଥିରେ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ମାନେ ସିଏ ଏଇ ସାଧାରଣ ଜିନିଷ ପ୍ରତି ତାର କହିଛି କାଚନ ବିଚିନ ଦିବ୍ୟ ରତ୍ନ କାହିଁକି ଏଇ ଯେଉଁ ଜଗତରେ ଯାହା ସବୁ ଦେଖୁଛ ଏ ଯେଉଁ କାଚ ଆଜି ଅଛି କାଲି ନଥିବ କାଚ ଯଦି ଭାଙ୍ଗିଯାଏ ଇଏ ସବୁ ଭାଙ୍ଗିଯିବ ଆମକୁ କିଛି ସାହାଯ୍ୟ କରିବ ନାହିଁ ବିଶେଷ କରି ଆମେ ଯେଉଁ ଧନପଥରେ ଗୋଡ଼ୁଛେ ବା ଦିନ ସାରା ଆପଣ କହିବେ ମନ୍ଦିରକୁ ଜଣେ ଆସନ୍ତୁ ସେ କହିବ ଟାଇମ୍ ନାହିଁ ମାନେ ଏତେ ଦିନ ସାରା ପରିଶ୍ରମ କରୁଛନ୍ତି ଯେ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଟାଇମ୍ ନାହିଁ
भगवान को टिके मुंडिया मारियापी आम दुख समनम तम नमामि हरि प्रभु जे प्रणाम करुची मैं मत डेली आसिक मुंडिया मारुची दुख हरण हो तार पापर आस कि लोक मैं टाइम नहीं आसिक मंदिर गुरु महाराज कहते प वर्ग फ ब भ म से बहुत परिश्रम राति फटी चलिए